ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੀਰੋ ਆਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੀਐਮ ਕੈਂਸਰ ਰਿਲੀਫ ਫੰਡ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰੀਬ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਗਰੀਬੀ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦੋਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੈਂਸਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬੜੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦਾ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਉਹ ਸ਼ਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨੇ ਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਇਨਕਮ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਲੋਅ ਇਨਕਮ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਉਹ ਬਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਟਵਾਰੀ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣ ਵੀ ਉਹਦੀ ਉਹਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਬਿਮਾਰ ਵਿਅਕਤੀ ਆ ਉਹਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਸਨੂੰ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਨੇ 6 ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਉਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਨਿਹੱਤਰਪਾਲ ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਸ਼ੂਗਰ ਮਿੱਲ ਜਿਹੜੀ 1956 ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਔਰ ਉਹਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ 2500 ਟਨ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਟਨ ਕੇਨ ਦੇ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਪੀੜਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ 60 ਲੱਖ ਕੁਇੰਟਲ ਗੰਨਾ ਹੁੰਦਾ 30 ਕੁਇੰਟਲ ਗੰਨਾ ਅਸੀਂ ਬੁੱਢੇਵਾਲ ਮਰਿੰਡਾ ਫਗਵਾੜਾ ਮਲੋਹ ਹੋਰ ਮਿੱਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਇਹਦੀ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉੱਥੇ ਇਥਨੋਲ ਦਾ ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਭੇਜੀ ਆ ਉਹ ਲਗਾਇਆ ਜਾਵੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋਊਗੀ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊਗਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਮਿੱਲ ਦੀ ਕਾਲਖ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਕਾਫ਼ੀ ਔਰ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਮੇਰੀ ਆਪ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਥੈਂਕ ਯੂ ਰੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੈਪੀ ਹੈਪੀ ਜੀ ਸੋ ਜ਼ੀਰੋ ਆਵਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਸ ਵਿਚਕਾਰ ਤਮਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਮੁੱਦੇ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦਿਆਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਲਤੇਜ ਪੰਨੂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਦਾ ਬਿਨਾਂ ਨਾਮ ਲਏ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਕਤਲ ਲਈ ਸੀਐਮਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਸੀਐਮ ਦੇ ਮੀਡੀਆ ਸਲਾਹਕਾਰ 'ਤੇ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੀਐਮਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਕ ਕੀਤੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬਣੀ ਹੈ ਕਤਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਬਲਤੇਜ ਪੰਨੂ 'ਤੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਕਟੌਤੀ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੀਕ ਕਰਨ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਏ ਸਨ ਸੋ ਅਹਿਮ ਖ਼ਬਰ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਖੂਬ ਸ਼ਬਦੀ ਵਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਬਲਤੇਜ ਪੰਨੂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਦਾ ਬਿਨਾਂ ਨਾਮ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਕਤਲ ਲਈ ਸੀਐਮਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਜਿਹਦਾ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਹੈ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਕਤਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸੀਐਮਓ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕਿੱਡੇ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ 50 ਗਜ਼ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਇੰਨਾ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਰੱਬ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ 50 ਗਜ਼ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ 200 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮਾਨਸੇ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਜਸਟਿਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੋ ਵਾਰ ਘੱਲਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ 22 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਾਂਗੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧਾਲੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਧਾਲੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕਿ 50 ਗਜ਼ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਲੈ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਆ ਉਹ ਕੋਈ ਤਸੱਲੀ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸੀਐਮਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੀਡੀਆ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਇਹਦਾ ਬੈਠਾ ਜਿਹਨੇ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੀਐਮ ਦੇ ਫੇਸ 'ਤੇ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦਾ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਹੋਣਾ ਨੇ ਲੜਕੇ ਦਾ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦਾ ਫਿਰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਉੱਤੇ ਅਸਤੀਫਾ ਲਏ ਉਹਦਾ ਫਿਰ 120B ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਕਤਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ 120B 'ਚ ਇੰਟੈਰੋਗੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਕੇਸ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ ਕੌਨਸਪਰੇਸੀ ਦੇ ਕਿ ਹੀ ਇਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦੀ ਕੌਨਸਪਰੇਟਰਸ ਹੂ ਗੋਟ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਕਿਹਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਧਰ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਬ੍ਰਹਮ ਮਹਿੰਦਰਾ ਦੀ ਅੱਜ ਪੇਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬ੍ਰਹਮ ਮਹਿੰਦਰਾ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ
वसीलिया तो वध आमदन मामले दे विच विजिलेंस ने नोटिस भेजा सी। दो बार निजी रुझेवियां दा हवाला दे के हालांकि जरूर पेशी तो छोट लै चुके ने, पर साबका कैबिनेट मंत्री ब्रह्म महिंद्रा जरूर अज पेश हो सकते हैं, जो लगातार सूत्र साढ़े तक जानकारी पहुँचा रहे हैं, क्योंकि विजिलेंस हैडक्वाटर दे विच जो कैस्टियां लग रही ने कि ब्रह्म महिंद्रा पेश हो सकते हैं। वसीलिया तो वध आमदन मामले दे विच विजिलेंस दे वल्लों पहला ही नोटिस जारी कर दिया गया ब्रह्म महिंद्रा नूं, तां ब्रह्म महिंद्रा जिहड़े ने पहला भी दो बार निजी रुझेवें का हवाला दे के पेशी तो छोट लै चुके ने, पर जो कैस्टियां लग रही ने कि अज इन्हां नूं छोट नहीं मिलन वाली है। साबका कैबिनेट मंत्री ब्रह्म महिंद्रा आज पेशी है, तो विजिलेंस हेडक्वार्टर दे विच ब्रह्म महिंद्रा पेश हो सकते ने। इस तो उन्होंने कहा कि एक बलदेव सिंह पन्नू आज मीडिया एडवाइजर है भगवंत सिंह मान चीफ मिनिस्टर का, उन्हें एक ट्वीट किया सीगा, और उसके अलावा एक आयुषी लड़की है इन्होंने काम कर दी सोशल मीडिया से जी, और इन्होंने दोनों के ट्वीट से लिखा कि मूसेवाले की सिक्योरिटी उठाई गई। 28 तरीक को ट्वीट करते हैं बलदेव सिंह पन्नू, 29 को उसका कत्ल हो जाता है। ही हैज स्पेसिफिकली डिमांडेड एक्शन अगेंस्ट हिम, तो जे जेडे बंदियां दे करके उदा कतल होया, जे किसी ने पुछा ही नहीं अज तक, साल हो गया उन्हों बुला के, ये भी नहीं पुछा, इन्वेस्टिगेट ही नहीं किता, उस स्टेटमेंट नहीं रिकॉर्ड की। और कल जो पुछा चरणजीत सिंह जेडे आई डोंट नो एसएसपी मानसा कौन है, मीडिया ने पुछा, वो कहिंदे जे लोड पऊगी तां असीं उन्हां नूं सद्दांगे, स्पीकर साहब उहदा प्यो इत्थे बैठा आण के तुहाडी दर दे उत्ते, और प्रोबेबली जेडे ट्विटर मिनिस्टर है कल गए भी उन्हां नूं थले जी, तो उन्होंने उन्हां नूं आश्वासन भी दे के आए कि पंजाब सरकार कि तुसीं और पंजाब सरकार इस बलदेव सिंह पन्नू आ एक लड़की आयुषी, और वैसे तो आम आदमी पार्टी के ऑफिशियल हैंडल के उत्ते भगवंत सिंह मान की फोटो ला के सिद्धू मूसेवाले की सिक्योरिटी के विड्रॉल दे सारा शेयर किया, और ये एक सीधा सीधा कारण बनिया अज विड्रॉल की सिक्योरिटी कल उन्हें घेर के मार दिता जी, और उन्होंने दोबारा दोबारा इल्जाम है, सारी दुनिया ने कहा कि दिस इज प्राइमरली हैपन बिकॉज ऑफ विड्रॉल ऑफ सिक्योरिटी शेयरिंग ऑन द सोशल मीडिया। सिक्योरिटियां पहला बहुत घटदियां वधदियां रहियां, लेकिन कभी किसी ने सोशल मीडिया से यह डिटेल्स नहीं शेयर कीतियां जी। हुण खमियाजा उहदा उह परिवार भुगत रहा, एक मिनट अखां बंद करके सोचो स्पीकर साहब, फर्ज करो किसी अपने चो किसी का यह होया हुंदा तां आपां उहनूं किद्दां डील करदे, की इंसाफ दवाओगे जी तुसीं, की कोई पंजाब सरकार तुहाडे माध्यम चो कोई मिनिस्टर बैठे जां चलो सीएम नहीं गे नंबर 2, 3, 4 मिनिस्टर्स है, प्लीज गेट अप एंड अश्योर द पब्लिक। कहना साहब तुसी चेयर नो डेस्क करो, मैं तुहाडी गल आ गई, थैंक यू स्पीकर साहब। एक नाल ना मैं कहना चाहना तुसी टाइम बहुत ना कहो, ते अगला हैगा अरुणा जी, अरुणा जी, अरुणा जी दी बारी है जी, हुण तुसी बंदे जी तुसी मौका तुहानू नाल दी नाल मिल गया अरुणा जी। धन्यवाद स्पीकर साहब, मैं एक बहुत ही सेंसिटिव इशू ते गल करना चाहनी आ के डॉक्टर मनमोहन सिंह जी वेले नैशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 च बनिया, जिहदे कारण पंजाब दे विच 40,66,019 कार्ड बने। यह बंदा बड़ा लंबा प्रोसीजर सी कि पटवारी की लैंड होल्डिंग, तहसीलदार की लो इनकम सर्टिफिकेट, पंचायत सैकटरी की रेजिडेंशियल स्टेटस, और बाद AFS और DFSC के बाद बनते सीगे, और डायरेक्टोरेट चा के फिर स्मार्ट कार्ड बनते सी, लेकिन हूँ अनकुआलीफाइड किसी भी डिपार्टमेंट के बंदे जाके एक जगह किसी जगह बैठ के ते बिना किसी नू सुने राशन कार्ड जड़े ने डिलीट किए जा रहे हैं। चार अफसर गैजटेड अफसर की जी वेरीफिकेशन है, वो बाद कोई भी अनकुआलीफाइड बंदा जाके किवें राशन कार्ड कट सकता है, मैनू अज तक समझ नहीं आई। और मेरी ये गुजारिश है कि ये बारे में जरूर एक मौका देना चाहिए गरीब आदमी का। मैं यह जे लोग गरीब लोगों के कार्ड कटते देखे है, जड़े एक कमरे से 6-6, 7-7 लोग गरीबी ना गुजारा कर रहे हैं, और मेरे इलाके सुजीरा ओवर दे विच सुखपाल खेरा बकायदा बलतेज पन्नू ते कई शब्दी वार करते हुए नजर आ रहे सन, ते इस आविष्कार इस तो पहला भी प्रताप बाजवा दे वलों बिना ना लए बलतेज पन्नू ते निशाने साधे गए, ते आख्या गया कि मूसेवाला दे कतल दे लई CMO दे विच बैठा बंदा जिम्मेवार है। मूसेवाला दे मापिया ने CM दे मीडिया सलाहकार ते मामला दर्ज करन दी मांग कीती है। प्रताप बाजवा कहते हुए नजर आए CMO दे विच बैठे उस बंदे दे वलों मीडिया दे विच लीक कीती जानकारी
कतल की वजह बनी है। प्रताप बाजवा वालों आख्या गया मूसेवाला के मापिया ने बलतेज पन्नू से सुरक्षा कटौती बारे जानकारी लीक करन दे इल्जाम लगाए सन। तो जीरो आवर दे विच इह मसला गूंजदा होया नजर आया। हालांकि इस तो पहला भी सिद्धू मूसेवाला के मापिया के वालों जिस ढंग इंसाफ की गुहार लगाई गई तो उस बाबत भी पहला ही विधानसभा के मसला चुकया जा चुके है। बीते दिन भी अज एक बार फिर तो अजि तस्वीर देखने को मिली। तो प्रताप बाजवा के वालों आख्या गया कि सीएमओ के बैठा हुआ बंदा ही इस दे जिम्मेवार है। तो प्रताप बाजवा के नाल नाल सुखपाल खहरा भी इसते खूब शब्दी वार करते हुए नज़र आए। तो कहते नज़र आए कि पूरा पंजाब ही नहीं पूरा देश विदेश के तमाम जोड़े लोग ने इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं। बस इसलिए जिम्मेवार जोड़ा है वह है बलतेज पन्नू। एक आदमी जिहदा वड्डा हाथ है मूसेवाले दे कतल दे विच सीएमओ च बैठा है। किड्डे अफसोस की गल है कि भगवंत मान 50 गज बाहर आके अपने ऑफिस तो इन्ना इनू समझ लो कि इनू रब भुल चुके है कि 50 गज बाहर आके सिद्धू मूसेवाले दे पेरेंट्स जिहड़े 200 किलोमीटर मानसे तो चल के आए थी जस्टिस वास्ते उन्हें गल सुनने तैयार नहीं। अपना डिवेलपमेंट मिनिस्टर दो बार घलिया यह गल कही कि असं हूँ 22 तो बाद मिलेंगे। मैं पूछा उन्होंने धालीवाल साहब न धालीवाल साहब यदा जवाब दो कि 50 गज बाहर आके क्यों नहीं मिल सकता या घट तो घट तुम इन्हों ही लै जाओ उत्थे चाह का कप आओ कुछ तसली दो। उन्होंने यह मानना है कि सीएमओ एक मीडिया एडवाइजर यदा बैठा है जिन्हें सारी इंफोरमेसन जी है सीएम के फेस से अपलोड की जिदा एडवांटेज लेंदे हुए गोल्डी बराड़ होना ने लड़के का सिद्धू मूसेवाले का फिर कतल किया। उन्हों की डिमांड है फिर थोड़े जरिए मैं कहना चाहना वो कहें सारे नो पहले तो इस्तीफा ले फिर 120 बी दे विच सिद्धू मूसेवाले के कतल दे विच इस 120 बी च इंटरोगेट किया जाए तो यदा केस ये उत्ते रजिस्टर किया कॉन्सपरेसी दे कि ही इज़ वन ऑफ द कॉन्सपरेटर्स हू गॉट सिद्धू मूसेवाला किया। सो सुनिया तुसी प्रताप बाजवा जिस ढंग दे नाल कहिंदे होए नज़र आए कि सीएमओ दे विच बैठे उस बंदे वालों मीडिया दे विच लीक कीती जानकारी करके ही सिद्धू मूसेवाला दा कतल होया। ते इस दे नाल ही सुखपाल खहरा दे वालों भी जीरो आवर दे विच इह मुद्दा चुकिया गया ते आख्या गया कि सीएमओ हाउस दे विच बैठे हुए बलतेज पन्नू ते नाल ही एक आयुषी नाम दी एक मीडिया सलाहकार दे वालों अजिहे पूरे घटनाक्रम को अंजाम देने दे विच मुख्य भूमिका निभाई गई है। सीएमओ दे विच बैठे हुए उस बंदे वालों मीडिया दे विच लीक जानकारी की दी गई तो इस करके ही कतल की वजह बनी। प्रताप बाजवा ये कहते हुए नजर आए। नाले सुखपाल खहरा दे वालों भी जीरो आवर दे विच मुद्दा चुकया गया। इस दौरान आख्या गया कि मूसेवाला के कतल के लिए जिम्मेवार बंदा सीएमओ दे विच बैठा हुआ है। मूसेवाला के मापिया ने हालांकि तुहानूं इह भी दस दिए कि सीएम दे मीडिया सलाहकार से मामला दर्ज करने की मांग की थी। सीएमओ दे विच बैठे उस बंदे वालों मीडिया दे विच जानकारी लीक की गई तो ही वजह बनी है सिद्धू मूसेवाला के कतल की। यह प्रताप बाजवा ने आख्या मूसेवाला के मापिया ने बलतेज पन्नू से सुरक्षा कटौती बारे जानकारी लीक करने के इल्जाम लगाए सन।